जय श्री राम सभी को। सुबह उठ के ईश्वर को याद करके हमने अपना डेली रूटीन शुरू किया। एक नया स्किन केयर प्रोडक्ट आया था, आज उसी के साथ नहाना धोना शुरू किया। उसके बाद सबसे पहले कल नहा लिए, क्योंकि लेट उठे थे जैसे हमारी खराब आदत है। नहा धो के निकले, अपना ऑफिस के लिए तैयार होना था। आज हम नीचे नहीं गए, आज हमने ऊपर अपने फ्लोर पे नहा धो लिया और यहीं पे तैयार होके नीचे उतरे। फिर किए भगवान के दर्शन, भगवान को याद करके हमको एक कॉफी पी और यहीं पे हम भगवान के भजन सुन रहे हैं, उसमें हमें काफी मजा आता है। उसके बाद रात को मीठी को घुमाया और हमारा दिन खत्म।